अरे ये कौन सी नई कैंडी है? अरे ये तो नई वाली कैंडी है। एक काम करती हूँ, मैं नहीं खाती हूँ, गोलू को आवाज देती हूँ। अरे गोलू इधर आजा। अरे पिंकी क्या हुआ, जल्दी बोल। अरे गोलू ये वाली कैंडी एक बार खा के देख। अरे पिंकी तूने मेरी मन की बात सुन ली, रुक जा, अभी खाता हूँ। नोम नोम। अरे ये तो बहुत ही मीठी है। अभी यार ये गले को क्या हो गया? अभी यार पिंकी, अभी गोलू तुझे क्या हो गया? मैंने तो कैंडी मोना के पास से लाई थी, चल मोना के पास। अरे पिंकी रुक जा, अभी आता हूँ। अरे मोना तूने ये कौन सी कैंडी दे दी? ये कैंडी खाकर मेरे गोलू का आवाज बंद हो गया है। पिंकी तू पहले एक लाइक एंड सब्सक्राइब कर दे। गोलू ये वाला हजमोला खा ले। रुक जा मोना, अभी खाता हूँ। अरे गोलू जल्दी खाना यार।